हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल हेल्थ एंड नेचर में। आज मैं आपको खांसी को कैसे नेचुरल तरीके से रोका जा सकता है इसका उपाय बताने जा रहा हूं। देखिए, करना क्या है, जिस किसी को भी खांसी आती हो, जिससे जोर से खांसी आ रही हो, तो खांसी को कैसे रोकना है। एक अदरक का टुकड़ा, इतना सा अदरक का टुकड़ा लेना है, उसको भुनना है, आग में थोड़ा सा भुनना है। भुनने के बाद जैसे उसका छिलका खुद ही उतरना शुरू हो जाए, और उसको हल्दी में डालना है। हल्दी में जितनी हल्दी उसके ऊपर लग जाए, हल्दी से निकाल के आपको सीधे मुंह में डालना है। इंस्टेंट आपकी खांसी बंद हो जाएगी।